बात की दाद देनी पड़ेगी मूसा। बहुत वफादार है तू अली भाई का। माना मैंने अली भाई का कहने, माना तूने अली भाई का कहने, लेकिन उस बुड्ढे की बात तू सीरियसली मत लेना और हमेशा मूसा से बच के रहना। अरे आने दे, बहुत आते हैं बाहर गांव से, मैं भी तो आया था। अगर नया लौंडा होगा तो बख्श दूंगा, लेकिन दुनिया देखा येड़ा, अगर बाबा को टुकने की कोशिश की तो मारेगा साला। Deejay Mauli Akluj.